जी। नहीं भाभी। जब भी हम परेशान होते थे, हताश होते थे, तो अनीता जी ना हमरे अंदर ऐसा कॉफिन डांस भर देती थी। भाभी जी वो कॉन्फिडेंस कहना चाह रही हैं आप? ऐसे ही पकड़े हैं। सच्ची वो ना क्या करती थी, वो अपने बुलडोजर पे हमरा सर रख लेती थी। बुलडोजर? भाभी जी इन हालात में भी आप गलत अंग्रेजी बोलने से बाज नहीं आ रही। क्या बोले? कुछ नहीं भाभी जी, बुलडोजर ने आप शुभ कहना चाह रही है। ऐसे ही पकड़े हैं।